अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी दोस्त खैरियत से होंगे और मैं दुआ गो हूँ अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों को हिफाजत में रखे। मैं आपका दोस्त मुबशिर अली पीरज़ादा माशूक अली पीरज़ादा यूट्यूब चैनल की जानिब से दोस्तों आज मैं आप सभी दोस्तों को अपने सेकंड ब्रीडर पेयर की प्रोग्रेस दिखाने जा रहा हूँ, जिसके अंदर हमारे पास 1 मेल और 2 फीमेल्स मौजूद हैं। ठीक है, माशाल्लाह से बहुत अच्छा ब्रीडर पेयर है ये। तो मैं आज आपको इनकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ, जिसके अंदर हमारी फर्स्ट फीमेल जो कि बड़ी है, ठीक है, उसने अंडे ले करना शुरू कर दिए थे 26 जनवरी 2020 से। तो और हमारी ये सेकंड फीमेल भी मुकम्मल क्रॉस हो रही थी और मुसलसल। तो देखते हैं आया कि हमारी सेकंड फीमेल ने कितने अंडे लेकर दिए हैं। ठीक है, क्योंकि हमने लास्ट वीडियो में देखा था, मैंने आपको जहाँ बताया था कि हमारी ये वाली फ़ीमेल बिल्कुल रेडी है और अंडे ले करने वाली है। लगभग मेरे ख्याल से तारीख़ थी 4 फरवरी 2020। तो चला है दोस्तों, वक्त ज़ाया किए बगैर पहले देखते हैं कि हमारी इस फीमेल ने अंडे ले कितने किए हैं। आप देख सकते हो, वैसे तो माशाल्लाह फीमेल बहुत अच्छी हैच कर रही है, क्योंकि इसके फेदर से आपको इल्म हो रहा है। ठीक है, तो पहले हम देखते हैं। ठीक है, ना अड्डा नहीं। ठीक है, देख रहे हैं आप, वैसे तो माशाल्लाह बहुत अच्छी फीमेल है। ठीक है, एक्टिव भी है। तो हम देखते हैं कि आया इसने नहीं कितने अंडे लेकर दिए। नहीं, ये मुझे भी इस वक्त काट रही है ना। ठीक है, तो दोस्तों माशाल्लाह से इसने अभी तक 3 अंडे लेकर दिए हैं। ठीक है, और लगता तो यही है कि ये अपना 4th अंडा भी ले करेगी कुछ दिन में, लेकिन वैसे 3 अंडे और 4 अंडे देती है ये ज़्यादातर। जबकि हमारी जो फर्स्ट फीमेल है उसकी तादाद माशाल्लाह से अंडों की 5 से 6 तक जाती है। और देखते हैं इस साल इसने कितने अंडे ले किए हैं। ठीक है, तो ये रही इसकी हांडी। तो दोस्तों माशाल्लाह से इसने 5 अंडे ले किए हुए हैं। और मैं इसमें देखता हूँ कि आया नशोनुमा के लिहाज से कितने अंडे ऐसे हैं जो कि तैयारी पर है। माशाल्लाह से दोस्तों पांचों ही अंडे ऐसे लग रहे हैं जैसे पक रहे हैं। ठीक है, तो इंतज़ार करेंगे कि आया कि कितने हमारे इसमें से चिक्स आते हैं। माशाल्लाह से वैसे तो इसका रेशियो तकरीबन 6 में से 5, 5 में से 5, 5 में से 4 बच्चे का है। ठीक है, और माशाल्लाह से बहुत अच्छा फीड कराती है। और माशाल्लाह से पेयर में मेल बहुत अच्छा है। ठीक है, दोनों टाइम बच्चों को यानी कि दोनों ही हांडी में जाकर फीड कराता है अच्छे से। उसके अलावा हमारी ये यंग पेयर पड़ा हुआ है। ठीक है, जो कि गुज़िश्ता हमें 12-13 दिन से ऐसा लग रहा है कि अंडे ले कर दिए होंगे, लेकिन इसने अंडे ले नहीं किए थे। लेकिन जबकि आज माशाल्लाह से बहुत अच्छी इसकी कंडीशन लग रही है कि आया ये अंडे ले करने वाली है, ये अंडे ले कर दिए होंगे इसने हांडी के अंदर। तो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि आया हमारी इस फीमेल ने अंडे ले किए और कितने अंडे ले किए। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आप में से बहुत सारे दोस्तों को ये मसला आ रहा था कि उनका पेयर मुकम्मल क्रॉस कर रहा है और लेकिन अंडे ले नहीं कर रहा। तो दोस्तों जबकि आप ये जानते हो कि मैं अपनी 26 जनवरी 2020 को मैंने जो फर्स्ट वीडियो बनाई थी, उसमें आप सभी दोस्तों को बताया था कि मेरा ये वाला पेयर मुकम्मल क्रॉस कर रहा है। ठीक है, उसके अलावा हमारा सामने ऊपर वाला पेयर क्रॉस कर रहा था, लेकिन वो फीमेल आपस में नीचे फाइट कर रही थी दोनों केज की। तो इस बाइस वो थोड़ी सी अंडे ले करने से रुक गई। ठीक है, उसके अलावा हमारा वाइल्ड पेयर है माशाल्लाह से नीचे, उसने अंडे ले कर दिए हैं। ठीक है, तो मैं आज देखूंगा कि उसने अपना सेकंड अंडा ले किया या नहीं, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वो अपना फर्स्ट अंडा देने वाली है। ठीक है, वो भी केज के अंदर, क्योंकि मैंने इसे 10 मुहर्रम 2019 को पकड़ा था। ठीक है, अपने पिछले साल में। तो इंशाल्लाह देखते हैं कि कितने अंडे ले करेगी वो फर्स्ट क्लच में, क्योंकि उसका फर्स्ट सीज़न है मेरे पास। माशाल्लाह से पेयर बिल्कुल नॉर्मल है। ठीक है, एक वाइल्ड किस्म का होता है ना, तो वो नहीं है, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे मानूस किसी ने पाला हुआ है घर का, ऐसा पेयर है। तो चला है दोस्तों, इंशाल्लाह हम कुछ दिन बाद जानेंगे कि आया हमारे इस पेयर की चिक्स निकल आएंगे तकरीबन 18 फरवरी या 20 फरवरी तक। तो इंशाल्लाह फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह निगहबान।